एक गांड पे रैप्टा मारा ना, सड़क पे हकता फिरेगा। बकचोदी मत कर लौड़े। क्या ये क्या बक रहे हो मादरचोद? रुक, पकड़ मादरचोद, पकड़ भोसड़ी, पकड़ ले पहन के लौड़े। रुक तेरी बहन, ले मादरचोद, ये पकड़ पहन के लौड़े मादरचोद। अभिजीत पता बहन चोद, झाट भर का आदमी ऐसा कर कैसे सकता है? किसके लिए काम करते हो तुम? बताओ। सर मैं काम ही नहीं करता हूँ कुछ। सीखा? पढ़ने लिखने की उम्र है और यहाँ चूत मारी जा रही है। बचा ला! अरे 14 सीआईडी पड़ गई मेरे पीछे, बचा ले। रुक तेरी बहन की चूत के सौदागर मादरचोद बंगलो किराए पे देता है पॉर्न वीडियो शूट के लिए। आदमी जो एक्सरे निकलवाने ना था वो कहाँ गया? सर वो आदमी तो माँ चुदाने गया। माँ चुदाने गया? कैसे? किसी ने देखा नहीं उसे? नहीं सर। ये बंदा कहाँ है? इसका पन्ना तो फटा हुआ है। हमें नहीं मालूम सर। ये बहन का लन कहाँ गया? सुनो बहन के लौड़ो, सारे काम रोक दो और यहाँ पर आकर लाइन में खड़ो जाओ सब लोग। चलो तुम भी आओ मादरचोद, आज तुम लोग की गांड तोड़ी जाएगी।